Assalamu alaikum. I'm Vidhat Abbas and I welcome you to Gohar Publishers. They have a strategy of redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning. Aaj hum Gohar English Textbook 4 ka unit number 10, Helping at Home, uski exercise ka second part discuss karne wale hain. So let's start. Page number 105, Reading and Critical Thinking Skills. Yahan pe baat ho rahi hai silent letters ki. Aise letters jo words ke spellings ka hissa to hain, लेकिन उनका साउंड उस वर्ड में नहीं आता. एग्जाम्पल आप ले सकते हैं नाइफ, यानी के एन आई एफ ई, नाइफ में के साइलेंट है. अब ये जो वर्ड्स हैं ये आपने ऊंची बोलने हैं और इनमें साइलेंट लेटर्स को सर्कल करना है. वुड, एल साइलेंट. व्हाट, एच साइलेंट. वॉच, टी साइलेंट. नो, के साइलेंट. किचन, टी साइलेंट. केयरफुल, ई साइलेंट. व्हेन, H silent. Brought, G silent. Knife, K silent. Listen, T silent. New, K silent. Autumn, N silent. Let's move to page 106. Question B, say each pair of words aloud. अब ये pair of words जो हैं, इनके sound similar हैं, लेकिन meanings और spellings different हैं. Wet, wet. W-E-T, wet means गीला होना, और vet means जानवर. V-E-T, vet. W-I-N-E, wine, and V-I-N-E, vine. V-I-N-E, vine जो होता है वो होती है बेल. 3. West, W-E-S-T, west, V-E-S-T. W वाला west direction है और V वाला west एक garment है जो आप shirt के नीचे, men shirt के नीचे पहनते हैं. 4. Went, W-E-N-T, and went, V-E-N-T. W वाला went होता है जाना और V वाला went होता है हवा का इखराज. Whale, W-H-A-L-E. Whale, V-A-L-E. 6. Viper, W-I-P-E-R, V-I-P-E-R. अब एक viper होता है जिसको आप चीजें साफ करने के लिए यूज करते हैं, जैसे पानी, और एक viper होता है snake, V वाला viper. 7. Verse, W-O-R-S-E, verse, V-E-R-S-E. W वाला verse होता है बुरा हो जाना, और V वाला verse होता है आयत. 8. Vary, W-A-R-Y. V-A-R-Y, vary. V-A-R-Y, vary होता है मुख्तलिफ हो जाना है, और W-A-R-Y है खराब होना. 9. Was, W-A-S. Was, V-A-S-E. W-A-S was helping verb है, and V-A-S-E was old on होता है. Mower, M-O-W-E-R, ये वो mower है जिससे आप घास काटते हो, ये मशीन होती है. और एक mower है किसी चीज़ को move करना. Question C, answer the following questions. इन questions के लिए आप वीडियो पॉज करके जाके टेक्स्ट पढ़िए, यानी अपनी स्टोरी पढ़िए और फिर इनका आंसर दीजिए. क्वेश्चन नंबर 1, व्हिच सीजन डिड द स्टोरी टेक प्लेस. किस मौसम में स्टोरी हुई है. द स्टोरी टुक प्लेस इन समर सीजन. 2. वेयर वॉज द लॉन मोवर केप्ट. लॉन मोवर कहाँ रखा गया था. द लॉन मोवर वॉज केप्ट इन गराज. 3. हाउ डू यू नो दैट जमाल ऑलरेडी न्यू हाउ टू यूज द मोवर. आपको कैसे पता लगा कि जमाल को पहले से ही मोवर यूज करना आता है. Jamal already knew how to use the mower because he has seen his father using it. 4. Why did mom give Jamal iced tea? Ammi ne Jamal ko iced tea kyun di? Mom gave Jamal iced tea because he was feeling hot. Why did Jamal's sisters want to mow the lawn? Jamal ki behen kyun lawn ki ghas kaatna chahti thi? Jamal's sister wanted to mow the lawn because she also want to earn pocket money and keep herself busy. Let's move to page 107. यहाँ पे डिस्कस हो रहे हैं ऑब्जेक्ट प्रोनाउंस, ऐसे प्रोनाउंस जो ऑब्जेक्ट के लिए यूज होते हैं. क्वेश्चन डी, सिलेक्ट द करेक्ट प्रोनाउन, राइट इट इन द गिवन ब्लैंक. फर्स्ट वन, दे राइड द बस ड्राइवर स्टॉप्स फॉर देम. वी गो ऑन अ फील्ड ट्रिप, द स्कूल ऑर्गेनाइज द ट्रिप फॉर डैश, फॉर अस. 3. दिस इज अ मॉन्स्टर, आई एम अफ्रेड ऑफ डैश, आई एम अफ्रेड ऑफ इट. 4. The pen is lost. I need dash to write a letter. I need it to write a letter. 5. I answered a question. The teacher is happy with dash, with me. 6. He worked hard. The coach asked dash to join the team. The coach asked him to join the team. 7. When will dash be ready to go? When will you be ready to go? 8. My mom said she loved dash. My mom said she loved me. अगला सेक्शन डील कर रहा है विद फैक्ट और ओपिनियन. हम पहले भी वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं कि फैक्ट और ओपिनियन में क्या फ़र्क होता है. अब जैसे यहाँ पे एग्जांपल उन्होंने दी हुई है. फैक्ट,
Cocoa beans are used to make chocolate. Opinion: chocolate pudding is better than chocolate ice cream. जिसमें आप अपनी ओपिनियन का इजहार करते हैं या जिसमें आप अपनी राय का इजहार करते हैं वो बात जो है वो ओपिनियन कहलाती है. क्वेश्चन ई, इट सेज रीड ईच सेंटेंस, राइट एफ नेक्स्ट टू ईच फैक्ट एंड राइट ओ नेक्स्ट टू ईच ओपिनियन. यानी फैक्ट के लिए इन जुमलों में अगर वो जुमला फैक्ट है तो एफ लिखिए और ओपिनियन है तो ओ लिखिए. द फर्स्ट वन इज एवरीवन इन द वर्ल्ड थिंक्स चॉकलेट मेक्स द बेस्ट कैंडी. तो ये क्या हो जाएगा? ओपिनियन. टू, इन स्विट्जरलैंड द एवरेज पर्सन ईट्स अबाउट 22 पाउंड्स ऑफ चॉकलेट इन अ ईयर. ये हो जाएगा फैक्ट. थ्री, दैट मीन्स द स्विस ईट अबाउट 160 मिलियन पाउंड्स ऑफ चॉकलेट एनुअली. ये भी हो जाएगा फैक्ट. फोर, आई थिंक अमेरिकन्स ईट मोर चॉकलेट देन दैट. ये हो गई ओपिनियन. फाइव, पीपल ऑल्सो यूज चॉकलेट टू मेक ड्रिंक्स एंड टू फ्लेवर रेसिपीज. ये क्या होगा? ये जरा सोच के बताइए. ये भी फैक्ट है. Six, there is nothing better than a chocolate donut with chocolate glaze. ये भी हो गई opinion. Let's move to page 108. अब बात हो रही है alphabetical order की. यानी जो words given है आपने उनको alphabetical order में लिखना है कि पहले जो letter आता है उसका word पहले लिखा जाएगा. The question F is, put these groups of words in alphabetical order. आपने इन पांचों के लिए हर एक line के लिए उनको alphabetical order में लिखना है. वीडियो पॉज करें और अपने पास इनके आंसर्स लिख लें और फिर मेरे आंसर्स के साथ मैच कीजिए. पहले वाला है, मैं अल्फाबेटिकल ऑर्डर आपको बता रही हूँ. पहला हो जाएगा कैब, कार, कैच, कोर, क्राई. दूसरा हो जाएगा डेयर, डॉन, डिग, डॉग, डाउन. तीसरा हो जाएगा लेक, लव, लक, लर्क, लश. चौथा हो जाएगा सैड, सेल, स्नेल, स्नोर, स्टेयर. द फिफ्थ वन विल बी रोड, टेरेबल, ट्रैक, ट्री, ट्रिप. अब आप मुझे इजाजत दीजिए, मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़.